नमस्कार दोस्तों, इंडिया बोलेगा में आपका स्वागत है। जौनपुर जिले में रविवार की सुबह सायरन की आवाज़ व पुलिस की बढ़ी चहलकदमी से जब लोग सहम गए थे। कुछ देर बाद मॉक ड्रिल का पता चलने के बाद आमजन ने राहत की सांस ली। रविवार को पुलिस अधीक्षक अजय कुमार साहनी के निर्देश पर आगामी त्यौहार को सकुशल संपन्न कराने व जनपद में कानून व्यवस्था बनाए रखने व किसी भी परिस्थिति से निपटने के लिए पुलिस लाइन सहित जनपद के समस्त थानों पर दंगा नियंत्रण उपकरण के साथ बलवा ड्रिल का अभ्यास कराया गया। इस दौरान पुलिस के कई वाहनों के साथ एक साथ चलने व सायरन की चौतरफा आवाज़ सुनकर लोग किसी अनहोनी की आशंका से घबरा उठे। थोड़ी ही देर में सब मोबाइल फ़ोन से एक दूसरे से पूछने लगे कि आखिर माजरा क्या है। सबसे अधिक आशंकित पुलिस लाइन के आसपास के रहने वाले लोग रहे। यहाँ बड़ी संख्या में पुलिस के अधिकारी भी मौजूद थे। हालांकि कुछ समय बाद जब यह पता चला कि पुलिस का पूर्वाभ्यास चल रहा है, तब जाकर जनपद वासियों की बेचैनी दूर हुई। सबको हिदायत करिए, सभी जवान सेफ्टी का पीछे करें। बगैर मेरे आदेश से कोई जवान फायर नहीं करेगा, ऐसा उन्हें चेतावनी दीजिए। कम से कम बल का प्रयोग करना है। मुनासिब हो तो 2-4 राउंड में फायर करा के काम हो जाए तो अच्छी बात होगी। कोई जरूरी नहीं पूरी गार्ड भी फायर करे, हाथ लगाए जवान भी फायर किए जा सकते हैं। कम से कम बल का प्रयोग मुझे करना है। फायरिंग हुई, बलवाई कुछ घायल हुए और कुछ भाग रहे हैं। कुछ बलवाइयों के पैरों में लगी है, घायल हुए हैं। रियल पार्टी भी तैयार रहेगी इसके बाद। रियल पार्टी रेडी। शुरू कर रही है। लेकिन फिर मानने को तैयार नहीं है। प्रयास जारी है इन्हें पानी को ऊपर से भगाने का। अफगानिस्तान की तरफ दिखाई दे रही है, इनको भी ठीक काबू में नहीं आ रहा है। अब अगली पार्टी गार्ड कमांडर अपनी कार्रवाई के लिए 1,000 को फायर करेंगी और छोटी पोषण आएंगी। लाठी पार्टी छोटे पोषण भों की आवाज। गाड़ी के बाद गाड़ी लाठी पार्टी अपनी कार्रवाई शुरू करती है। पेड़ को भगाने का प्रयास किया जा रहा है। ये बलवाई पत्थर जुम्मा इत्यादि फेंक रहे हैं पुलिस जनों के ऊपर। जलसिंध के द्वारा पुलिस जनों को बचाव करते हुए कमर के नीचे लाठी का प्रयोग कर रहा है। इन्हें कुछ होकर के दबाए देश के प्रदर्शन आपके सामने दिखाई दे रहा है। देखिए भीड़ विचार होना शुरू हो गई। देखिए वर्तमान समय में एक सबसे कारगर शस्त्र है हमारी पुलिस विभाग के लिए। कम से कम बल प्रयोग से हम बलवाइयों को भगा सकते हैं और जनता और पुलिस का संबंध फिर वैसे ही सामान्य हो जाता है। देखिए, ये बलवा ड्रिल का जो अभ्यास कराया गया पुलिस लाइन में, और ये हमारा रूटीन प्रोग्राम होता है। इसमें आपने देखा कई पार्टियां होती हैं जो कि फायरिंग से पहले इनका पूर्वाभ्यास कराया जाता है और आपने देखा बड़े अच्छे से बड़े ढंग से ये बलवा ड्रिल का अभ्यास किया गया।
ये जनपद में 144 लगा है। उस समय 5 से ज़्यादा लोग इकट्ठे नहीं हो सकते हैं। उनके लिए भी एक संदेश है कि कोई भी यदि बदमाशी किया या कोई भी कानून का पालन नहीं किया तो उससे सख्ती से निपटा जाए। आगामी त्यौहार भी है, इसी वजह से मैंने कहा कि आगामी त्यौहार है, आगामी त्यौहार को देखते हुए भी अभ्यास कराया गया है और ये संदेश भी देने का प्रयास है आप लोगों के माध्यम से कि कोई भी अगर कानून का पालन नहीं करेगा तो उससे सख्ती से निपटा जाए। अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया है तो प्लीज़ लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन की घंटी जरूर दबाइए।